कॉकरोच निकला इंसान के लंग्स से। ब्रीदिंग प्रॉब्लम के चलते डॉक्टर के पास जाने पर हुआ खुलासा। एट केरला के कोच्चि से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां रहने वाले एक शख्स को सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। वो शख्स हॉस्पिटल गया, जहां डॉक्टर को चेकअप के दौरान पता चला कि उस शख्स के लंग्स में कॉकरोच है, जिससे सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। केरला कोच्चि के अमृता हॉस्पिटल का ये मामला बताया जा रहा है, जहां डॉक्टर्स ने 55 ईयर्स ओल्ड शख्स के लंग्स से 4 सेंटीमीटर का कॉकरोच निकाला। फिलहाल पेशेंट की हालत ठीक बताई जा रही है और ये भी बताया जा रहा है कि उसे डिस्चार्ज करके घर भेज दिया गया है। सभी दर्शकों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।